अब अपनी जली कटी आवाज में कोई गाना सुनाए, वही वाला सुना दें। पता तो जब के हम हाले दिल किसी राउंड अबाउट से काट ले इधर को, अंदर को। हाँ ऊपर से या इधर से नीचे? ऊपर से, ऊपर से। वो जिधर वो गाड़ी जा रही है। कोई बता तो आई थिंक उस साइड में कोई रोड जा ही नहीं रही। ये राउंड अबाउट था, किस तरफ को ले आया लाले? हम पहले इधर से ही तो आया था। चल आगे आ जाओ। किस तरफ को आ जाओ? हाँ किस तरफ को आ जाओ? किस तरफ हो? सामने लेफ्ट साइड में करना है। याद रखना है, मुझे भूल जाता है यार। ये नहीं है, इतना भी नहीं भूलता। आगे सिक्योरिटी की तरफ है ना? Go around the roundabout, fifth exit, A1206, West Barrow Road. यार यहाँ पे कहीं पार करके यहाँ तस्वीरें बनवानी है, यहाँ कहीं गाड़ी पार करनी है भाई। वाओ What the hell we have reached? इधर से एक बार किया था हम लोग। स्कैनरी वॉक। फिर इधर जा रहा है। You have no idea where the fuck we are going now. इधर से तो आपने किया था, फिर हम इधर से आया था। अच्छा हाँ चलो आपसे दोबारा से ये बोला ना, ये रेस्टोरेंट में कॉल कर लो। हाँ